हेलो गैज, राधे राधे, नमस्कार। तो गैज देखिए, मेरा पत्नी और मेरा जो है लड़का है वो खाना खा रही है। और गैज खाना में क्या है तो देख लीजिए, खस्सी का मीट है और देखिए आलू गोभी का सब्जी। दोस्तों तो देख रहे हैं, दोनों चीज़ खा रहे हैं, रोटी सब्जी और खस्सी का मांस। तो गैज देख रहे हैं, मेरा पत्नी और मेरा जो है शिवम मेरा लड़का है, ये खाना खा रहा है। तो गैज आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और आप लोग के लिए नया से नया कंटेंट ब्लॉग्स आते ही रहेगा। तो दोस्तों आप लोग का प्लीज़ एक बार सपोर्ट का ज़रूरत है। प्लीज़ आप लोग के लिए हमेशा कंटेंट आते ही रहेगा। आप लोग का आप लोग से सिर्फ हमको प्यार चाहिए। और दोस्तों आप लोग जब आप हमको प्यार दीजिएगा तब तो हम खुश रहेंगे। सिर्फ आप लोग का प्यार चाहिए, सपोर्ट चाहिए, उसी में हम बहुत खुश हैं। तो गैज अगला वीडियो हम नेक्स्ट टाइम में लेके आएंगे कल। तो गैज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।